हेलो गाइस व्हाट्सअप। देख सकते हैं आप, मेरे खेत में पानी लगाने आज आया हुआ था। मैंने पूरा पानी वानी लगा दिया और अब हम घर जा रहे हैं। शाम का टाइम हो गया है और इस समय हम घर निकल रहे हैं। फिर इसमें बारिश नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से पूरा इतना ज़्यादा सूखा वूखा पड़ा है, जिसकी वजह से पंपू सेट से पानी लगाएंगे खेत में। सो अब हम घर जा रहे हैं। मेरा ये बाइक है, देख सकते हैं मेरे अंकल का बाइक है जिससे हम जा रहे हैं और निकलेंगे फिर हम। ओके गाइस, बाय बाय, टाटा। फिर मिलते हैं, शाम का टाइम हो गया, घर चलते हैं हम। ओके बाय।